बदलते मौसम में बच्चों को सर्दी, जुकाम और खांसी होना आम बात है। इम्यून सिस्टम कमज़ोर होने के कारण बच्चे खांसी की चपेट में जल्दी आ जाते हैं। खांसी न केवल बच्चों को रात भर जगाती है बल्कि ये आपको भी परेशान कर देती है। बच्चों की खांसी, गले में खराश या गला बैठ जाने की समस्या को अक्सर पेरेंट्स सिरप या मेडिसिन से दूर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इससे भी कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। ऐसे में आज हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताएंगे जिससे बच्चों की खांसी मिनटों में छूमंतर हो जाएगी। दोस्तों, पहला उपाय है तुलसी की चाय। सर्दी खांसी होने पर बच्चों को तुलसी का रस पीने के लिए देना चाहिए। इसके अलावा आप उन्हें काढ़ा बनाकर भी दे सकते हैं। इसके लिए आप 1 कप पानी में आधा इंच अदरक और 1 ग्राम तेज पत्ते को डालकर उबाल लें। इसके बाद इसमें 1 चम्मच मिश्री मिलाकर दिन में 3 बार इस मिश्रण को बच्चे को पिलाएं। अगला उपाय है सरसों का तेल और लहसुन की मालिश। 5 से 10 चम्मच सरसों के तेल में पिसे हुए लहसुन और अजवाइन को भून लें। इसके ठंडे होने पर इसे छानकर एक बोतल में भरकर रख लें। जब भी आपको लगे कि बच्चों को सर्दी खांसी की शुरुआत हो रही है तो इसको हल्के हाथ से बच्चों के माथे, गले और छाती पर मालिश करें। तकलीफ से तुरंत आराम आना शुरू हो जाएगा। अगला उपाय है शहद और काली मिर्च। 1 कटोरी में 2 चम्मच शहद और 2 चुटकी काली मिर्च पाउडर को मिक्स कर लें। हर 2 घंटे बाद बच्चे को पिलाएं। इससे खांसी कुछ समय में ही दूर हो जाएगी। बच्चों की खांसी का ये सबसे अच्छा इलाज है। नवजात शिशु को सर्दी खांसी से बचाने के लिए अजवाइन का उपयोग भी किया जा सकता है। इसके लिए आप थोड़े से अजवाइन को हल्की आंच पर भून लें और इसकी एक छोटी सी पोटली बना लें। इस पोटली को अपने नवजात शिशु की नाक के पास लाएं, जिससे उसकी सांसों के साथ इसकी महक उसकी नाक में जाए। सेब का सिरका भी खांसी को दूर करने के लिए उपयोग में लाया जा सकता है। सेब के सिरके में जीवाणुरोधी तत्व होते हैं जो गले में बैक्टीरिया पैदा करने और कफ को खत्म करने में मदद करते हैं। 1 कटोरी में 1 टेबलस्पून सेब का सिरका, 1 टीस्पून अदरक और 1 टीस्पून शहद मिक्स करें। रात में सोने से आधे घंटे पहले इस मिश्रण को अपने बच्चे को पिलाएं। सुबह तक खांसी गायब हो जाएगी। अगला उपाय है एलोवेरा और शहद। एलोवेरा खांसी को कम करने और बलगम को खत्म करने के लिए अचूक नुस्खा है। 1 टेबलस्पून एलोवेरा, 1 टेबलस्पून शहद और चुटकी भर दालचीनी पाउडर को मिक्स करें। अब खाना खाने के बाद बच्चों को इसका 1 चम्मच पिला दें। अगला उपाय है नींबू। विटामिन सी से भरपूर होने के कारण नींबू शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने में भी सहायक होता है। नींबू के रस में थोड़ा सा शहद और बहुत सारा पानी मिलाकर अगर 1 वर्ष से ऊपर के बच्चों को पिलाया जाए तो उससे छोटे बच्चों को सर्दी खांसी में बहुत आराम आएगा। छोटे बच्चे की खांसी ठीक करने के लिए विक्स भी एक बहुत अच्छा उपाय है। बच्चे के पाँव में इसकी मालिश करें, उसे मोजे पहना दें। अगर आप चाहें तो इसकी मालिश बच्चे की छाती और गले पर भी कर सकते हैं। दोस्तों, ये उपाय अगर आपको अच्छे लगे हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपके पास कोई सुझाव है, कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख भी सकते हैं। मैं ऐसी ही एक यूज़फुल वीडियो लेकर फिर आऊँगी। तब तक स्टे हेल्दी, स्टे ब्यूटीफुल। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय बाय।